Dear students, today we shall study a lesson which is related to science, and the lesson's name is Footprints Without Feet. Footprints Without Feet. The writer is H.G. Wells. Herbert George Wells was born on 21 September 1866 and died on 13 August 1946. He belonged to England and was known for his science fiction. Fiction means story, and this story is also related to science. And we find here three characters, three main characters. One character is Griffin, who is an eccentric but brilliant scientist, and eccentric but brilliant scientist who discovers a rare means unique drug to make human body transparent or invisible. Next character is Mrs. Hall. A landlady who is disturbed by his tenants. एक मकान मालकिन जो अपने किरायेदार के एक्टिविटीज से डिस्टर्ब रहती है. अ लैंडलेडी हुई डिस्टर्ब बाय हिज टेनेंट्स मिसचीवस एक्टिविटीज.
एंड थर्ड कैरेक्टर इज मिस्टर जेफर्स कॉन्स्टेबल हु कम्स टू अरेस्ट एंड इनविजिबल पासा सो थ्रू दीज थ्री कैरेक्टर्स वी कम टू नो अबाउट द स्टोरी व्हाट इज द स्टोरी ग्रिफिन इज अ साइंटिस्ट ही इज वेरी ब्रिलियंट बट एक्सेंट्रिक इल टेम्पर्ड एंड यू कैन से दैट ही वॉज रैदर अ लॉलेस फेलो ही डिड नॉट अबाइड द रूल्स ऑफ लॉ ओके ही वॉज नॉट अ लॉ अबाइडिंग पर्सन एंड हीज landlord disliked him that's why his landlord wanted to turn him out of the house and this he could not tolerate the scientist could not tolerate that's why he set the house on fire he set fire to the house do prakar se hum bol sakte hain usne ghar mein aag laga diya He set the house on fire. He set fire to the house. Now he had the fear of being caught. If he had been caught, then there was the danger of being bitten. मकान मालिक के घर में आग लगा दिया अगर पकड़ाएगा तो क्या होगा He would be bitten. And you know that he had discovered a rare drug. After carrying out many experiments, that's why he swallowed that unique rare drug and he became invisible. But his clothes were visible. His body became as transparent as a sheet of glass. His body was transparent. One could see from one side of his body to the other side, not opaque. Transparent, but his clothes were visible. That's why he started taking off his clothes one by one. And in the fear, he chanced to step in a mud. उस गलती से जब घबराहट होती है तो लोग कुछ गलती करते हैं उसका पाँव मड में चला गया That's why when He started walking. He was leaving footprints. That's why the lesson is called as footprints without feet. Two boys were looking at those footprints, but the feet were not visible. Footprints were coming from nowhere. That's why they were surprised. Two boys were surprised. And they started to follow the footprints. Okay, this was the scene. Now I start the story. The two boys started in surprise at the fresh muddy imprints of a pair of bare feet. Fresh imprints. Fresh muddy imprints. It means one person was walking, that's why he was leaving fresh muddy imprints of a pair of bare feet. So these two boys were wondering, thinking, what was a barefooted man doing on the steps of a house, on the stairs of a house? A barefooted person, किसी घर के सीढ़ी पर क्या कर रहा था वो ओके इन द मिडल ऑफ लंदन
And where was the man? Man was not visible. Why? Because that person had swallowed certain rare drug and his body became transparent or invisible. As they gazed, as they looked, a remarkable sight met their eyes. A remarkable sight met their eyes means their eyes saw a remarkable sight. Their eyes saw a remarkable scene. A fresh footmark appeared from nowhere. When he was watching, once again, fresh footmark appeared. But from where, it was not known to those two boys. Further footprints followed, one after another, descending the steps. It means that invisible barefooted person was coming down the steps. Seedhi se utar raha tha and progressing down the street. Seedhi se utar kar, wo jo hai, he was moving towards the street. The boys followed. You know that the boys are very curious by nature. स्वभाव से बहुत curious होते हैं. पता लगाना है from where these footprints are coming. The boys followed, पीछा किया. Fascinated, they were attracted. Until the muddy impressions became fainter and fainter. अब जानते हैं वो भय से he chanced to step in mud, and when he was walking, he was leaving footprints. But after some time, the footprints became fainter and fainter. Mud जब समाप्त हो गया, तब footprints फीका हो गया, और कुछ देर के बाद footprints were not visible. And at last disappeared altogether, and footprints disappeared. Altogether means completely. So this was the mystery for the boys. But the explanation of the mystery was really simple enough. Very simple mystery was that. Now the story is coming. That how the scientist set fire to the house and the landlord and some neighbors wanted to catch him. And in fear, he stepped in mud. And that's why when he was walking, he was leaving the footprints. This was the mystery. Very simple. The bewildered boy, the surprised boy. Why the boys were surprised? Because they were watching, they were looking the footprints. But where, from where those footprints were coming, they were not knowing about those. The bewildered boy, the fascinated boy had been following, pisha kar raha tha, ek scientist ka, who had just discovered, jisne pata lagaya tha, how to make the human body transparent. Transparent hai, not opaque. So body ka transparent ho jayega, from this side to the other side, everything will be seen. But when you will try to touch, it will seem to you as solid as a sheet of glass. टच करेंगे तो लगेगा रही कोई ठोस सॉलिड ऑब्जेक्ट है, लेकिन केवल देखेंगे तो ट्रांसपेरेंट. ब्रिलियंट साइंटिस्ट दो ही वाज वाज वेरी ब्रिलियंट, वेरी इंटेलिजेंट. ग्रिफिन वाज रेदर एक्चुअली अ लॉलेस पर्सन. व्हाई ही वाज कॉल्ड लॉलेस? बिकॉज ही सेट फायर टू द हाउस ऑफ द लैंडलॉर्ड. दिस इज नॉट फेयर. His landlord disliked him and tried to eject him, tried to turn him out from his house. So he got furious, he became angry, and in revenge, pratishodh mein, Griffin set fire to the house. Ab uske ghar mein aag laga diya. Then there was the fear of being caught, and if he had been caught, then he would have been beaten severely. काफी पीटा जाता. तो देयर वाज ओनली वन ऑप्शन दैट ही शुड टेक ऑफ हिज क्लॉथ्स वन बाय वन.
ठीक है, ह्यूमन बॉडी ट्रांसपेरेंट था, बॉडी नहीं दिखाई पड़ेगा लेकिन कपड़े तो दिखाई पड़ेंगे। सो टू गेट अवे टू स्केप विदाउट बीइंग सीन ही हैड टू रिमूव हिज क्लॉथ्स। दस इट वॉज दैट, और इसी प्रकार से ही बिकेम अ होमलेस वॉन्डरर। ही हैड नॉट होम, हिज लैंडलॉर्ड टर्न्ड हिम आउट ऑफ हिज हाउस एंड ही वॉज वॉन्डरिंग फ्रॉम हियर टू देयर, हियर एंड देयर। सो ही बिकेम ए होमलेस वॉन्डरर विदाउट क्लॉथ्स, विदाउट मनी एंड क्वाइट इनविजिबल। Until he happened to step in some mud, until he happened, until he chanced, संजोग से, happened means गलती से, chance से, until he happened, until he chanced to step in some mud, कीचड़ में उसने step रख दिया, अपना पाँव रख दिया, and left footprints as he walked. This was the mystery, very simple. The explanation of the mystery was really simple enough. लेकिन उन बॉयज को लग रहा था दीज फुटप्रिंट्स आर वेरी मिस्टीरियस। नाउ ही हैड ओनली वन ऑप्शन, व्हाट ही शुड डू, ही शुड टेक ऑफ हिज क्लॉथ्स वन बाय वन। ही एस्केप्ड इजीली इनफ फ्रॉम द बॉयज हु फॉलोड हिज फुटप्रिंट्स इन लंदन, बट हिज एडवेंचर्स, बट हिज रिस्की जर्नी वेयर बाय नो मीन्स ओवर। उसका रिस्की जर्नी अभी भी समाप्त नहीं हुआ था, बच्चों से तो छूट गया, उसके फुटप्रिंट्स अब विजिबल नहीं थे, बिकॉज द मड हैड ऑल टुगेदर डिसअपीयर्ड, मड समाप्त हो गया तो फुटप्रिंट्स वेयर नॉट विजिबल। कपड़े उसने फेंक दिए थे, सो हिज बॉडी एज वेल एज हिज क्लॉथ्स वेयर ऑल्सो नॉट विजिबल। So he was now out of the sight of those two boys. But his adventures were by no means over. He had chosen a bad time of the year to wander about London without clothes. But it was a bad time. It was the midwinter. Midwinter means the month of January. Without clothes, he had taken off his clothes. It was midwinter, the air was bitterly cold. It was biting cold. The cold air was blowing very bitterly and he could not feel comfortable without clothes. ठंड का मौसम है, कपड़े उसने फेंक दिए हैं, so he could not feel comfortable without clothes. Instead of walking about the streets, इसलिए सोचा गली में अगर हम घूमेंगे then I have to suffer from severe cold. क्या करते हैं कि बंद कमरे में चले जाते हैं या फिर कोई मॉल होगा बंद बिल्डिंग में हम एंटर कर जाएंगे। He decided to sleep into a big London store for warmth. और वो big London store का closing time आ गया था, it was the night time. He was wandering from morning to night. That's why he was very tired also. Without clothes, without food, he was very hungry also. Closing time arrived. Closing time of what? Big London store. And as soon as the doors were shut, जैसे ही shop assistants जो दुकान के जो staff थे उसने doors को shut किया, Griffin was able to give himself the pleasure of clothing and feeding himself without regard to expense, without any cost. जब शटर गिर गया तो he got the chance to feed himself and to dress himself. लेकिन हम जानते हैं कि मनुष्य की आवश्यकताएँ हैं, what are the basic needs of a human being? भोजन, वस्त्र, आवास, food, cloth and what? Home. But here he gave himself the pleasure of clothing. पहले उसने clothing दिया अपने आप को, because he was suffering from biting cold. इसलिए पहले अब भोजन नहीं, पहले उसने वस्त्र दिया, and feeding himself, अपने आप को खिलाया, without regard to expense, without any cost.
ही ब्रोक ओपन बॉक्सेज, बहुत सारे जो कि वो बिग लंडन स्टोर था, ऑल द थिंग्स वेर अवेलेबल। सो उसने बड़े बड़े बॉक्स को उसने जो है तोड़ा, पैसा तो उसको लगना था नहीं। ही ब्रोक ओपन बॉक्सेज एंड रैपर्स एंड फिटेड हिमसेल्फ आउट विथ वार्म क्लॉथ। व्हाट ही पुट ऑन शूज, सून विथ शूज एंड ओवर कोट एंड वाइड ब्रिम्ड हैट, वाइड बॉर्डर, जैसे बॉस लोग पहनते वाइड बॉर्डर हैट। तो उसने शूज पहने, ओवर कोट पहने, वाइड ब्रिम्ड हैट। ही बिकेम ए फुली ड्रेस्ड एंड विजिबल पर्सन व्हेन ही पुट ऑन दिस थिंग्स। व्हाट, शूज, ओवर कोट, वाइड ब्रिम्ड हैट, नाउ ही वाज विजिबल। और जब उसने कोई कपड़े नहीं पहने थे, पहने थे उसने फेंक दिए थे, ही वाज कम्प्लीटली इनविजिबल। इन द किचन, अब तो उसने अपने आप को पहले क्लॉथिंग दिया, अब उसको क्या चाहिए था, फूड चाहिए था, लेकिन वो नाइट टाइम था, द बिग लंडन स्टोर वाज क्लोज्ड। तो सारे चीज़ जो बचे हुए थे, ऑल द लेफ्ट ओवर थिंग्स टर्न्ड व्हाट कोल्ड, सब ठंडे हो गए थे, लेकिन भूखा आदमी सब कुछ खा लेता है। इन द किचन ऑफ द रेस्टोरेंट ही फाउंड कोल्ड मीट एंड कॉफ़ी एंड ही फॉलोड अप द मील। और भोजन के बाद कुछ लोगों को मीठा खाने की आदत होती है, सो आफ्टर इंजॉइंग कोल्ड मीट एंड कॉफ़ी ही फॉलोड अप द मील विद स्वीट्स एंड वाइन टेकन फ्रॉम द ग्रोसरी स्टोर। बिग लंडन स्टोर डिपार्टमेंटल स्टोर था, ग्रोसरी स्टोर ही वाज आल्सो अवेलेबल देयर। ग्रोसरी मीन्स द स्टोर विच सेल्स ग्रोसरी आइटम्स, हाउस होल्ड आइटम्स, यू कैन से जनरल स्टोर। तो उसने वाइन भी लिए ग्रोसरी स्टोर से और स्वीट्स भी खाए। फाइनली अब पहले तो उसने जो है कपड़े पहने, फिर भोजन किया, दिन भर का थका माना था। नाउ व्हाट ही नीडेड मोस्ट, ही वांटेड टू टेक द रेस्ट, थका हुआ था, ही वाज वेरी मच टायर्ड एंड एग्जॉस्टेड। फाइनली ही सेटल डाउन टू स्लीप ऑन ए पाइल ऑफ क्विल्स, पाइल मीन्स हीप ऑफ क्विल्स, रजाई का ढेर था। उसका पैसा तो लगना नहीं था, नया नया बॉक्स को तोड़ा एक के बाद दूसरा, ही लेड वन क्विल्ट आफ्टर अनदर। इसके बाद आराम से सो गया, थका हुआ था, बहुत देर सो गया वो। अगर वो समय पे उठ जाता तो देयर वाज नो एनी प्रॉब्लम। इफ ओनली ग्रिफिन हैड मैनेज टू वेक अप इन गुड टाइम, ऑल माइट हैव बीन वेल। अगर समय पे उठता सब कुछ अच्छा होता, लेकिन दिन भर का थका मांदा, बढ़िया उसको जो है बेड भी मिल गया, क्विल्ट मिल गया एकदम पूरा सॉफ्ट। एज इट वॉज ही डिड नॉट वेक अप अंटिल द असिस्टेंट्स वेर ऑलरेडी अराइविंग नेक्स्ट मॉर्निंग। जो शॉप असिस्टेंट थे वो दुकान खोलने के लिए आया, देखा कि जो है वो सोया हुआ कोई व्यक्ति, और आप जानते हैं ही वॉज वेरी ब्रिलियंट साइंटिस्ट, उसको ही वॉज वेरी कॉशस आल्सो, लगा कि कोई एक दो आदमी मेरी ओर बढ़ रहा है नींद में भी। इसलिए अगर कोई इंटेलिजेंट आदमी होता है तो नींद में भी वो कॉशस होता है। हिज सेंस ऑर्गन्स आर अवेकेंड इवन इन हिज डीप स्लीप। और जो मोटा दिमाग का है तो कोई बात ही नहीं है। व्हेन ही सॉ ए कपल ऑफ देम, और जब उसने देखा ए कपल ऑफ देम, दो व्यक्ति आ रहे हैं अप्रोचिंग, ही पैनिक्ड, ही बिकेम फियरफुल, ही वॉज फ्रैटेंड, डर गया ग्रिफिन, जब पकड़ाएंगे तो पूरा पिटाई होगी। एंड बिगेन टू रन, भागना शुरू किया। जब कोई आपको देख कर भागता है तो नेचुरली आप उसका चेस करते हैं, पीछा करते हैं, दे नेचुरली गेव चेस। इन द एंड ही वॉज एबल टू स्केप ओनली बाय क्विकली टेकिंग ऑफ हिज न्यूली फाउंड क्लॉथ। नाउ ही हैड नो एनी ऑप्शन एक्सेप्ट टेकिंग ऑफ हिज क्लॉथ। व्हाट टाइप ऑफ क्लॉथ, न्यूली फाउंड क्लॉथ। अभी अभी उसने बिग लंडन स्टोर में वो क्लॉथ पाए थे, कोई ऑप्शन था नहीं। अगर वो कपड़ा पहने हुए रहता देन ही वुड बी कॉट, एंड इफ ही हैड बीन कॉट देन ही वुड हैव बीन बिटरली व्हाट बीटन, खूब पिटाई होती तो पूरा धुलाई। इसलिए एक ही ऑप्शन था, only by quickly taking off his newly found clothes. So once more he found himself invisible but naked in the chill January air. ये प्रॉब्लम था।
बोला नहीं तो बार बार ये प्रॉब्लम आएगा, ऐसा कहते हैं थिएटरिकल कंपनी हम एंटर करते हैं, ड्रामा कंपनी, और अपना वेशभूषा गेटअप ही चेंज कर लेते हैं, नकली दाढ़ी मूछ लगा लेंगे एंड नो वन वुड बी एबल टू रिकग्नाइज मी, तो कोई प्रॉब्लम नहीं रहेगा। सो दिस टाइम वी डिसाइडेड टू ट्राई द स्टॉक ऑफ ए थिएटरिकल कंपनी, ड्रामा कंपनी, इन द होप ऑफ फाइंडिंग नॉट ओनली क्लॉथ कपड़े तो उसको चाहिए, बिकॉज कोल्ड एयर वॉज ब्लोइंग, और लेकिन कंधे उसके जो है वो नेकेड रहते थे, ही वॉज फीलिंग बाइटिंग कोल्ड एयर, कुछ उसको मिल जाएगा तो उसको ढक लेगा वो स्कार्फ वगैरह से, बट ऑल्सो समथिंग दैट वुड हाइड द एम्प्टी स्पेस अबव हिज शोल्डर्स, शिवरिंग विथ कोल्ड, ही वॉज ट्रेवलिंग विथ कोल्ड, वो कोल्ड से कांप रहा था, ही हरीड, ही स्करीड, वो तेजी से एंटर किया टू ड्रोरी लैंड, ड्रोरी लैंड मीन्स किसी जैसे डी एन सिंह रोड होता है, जयप्रकाश लेन, तो उसी प्रकार से ड्रोरी लैंड में वो एंटर किया, द सेंटर ऑफ द थिएटर वर्ल्ड, वहाँ काफ़ी सारे थिएटरिकल कंपनीज थे। तो अब उसको सुटेबल शॉप चाहिए था, व्हाट डू यू मीन बाय सुटेबल शॉप, जहाँ भीड़ भाड़ नहीं हो, ही कुड इजीली एंटर दैट शॉप, सो इन दिस सेंस ही वांटेड टू गेट अ सुटेबल शॉप, ही सून फाउंड ए सुटेबल शॉप, ही मेड हिज वे, उसने एंट्री किया इनविजिबल अप स्टेयर्स ऑन द अपर फ्लोर, अप स्टेयर्स दैट इज डजंट मीन ऊपर वाली सीढ़ी, ऑन द अपर फ्लोर, वो ऊपर फ्लोर गया एंड केम आउट ए लिटिल लेटर, और थोड़ी देर बाद वहाँ से आया, उसने अपने आप गेटअप पूरा चेंज कर लिया था, वेयरिंग बैंडेजेज राउंड हिज फोरहेड, ऐसा वो शो करना चाहता था दैट ही हैड मेड एन एक्सीडेंट एंड ड्यू टू एक्सीडेंट हिज फेस वॉज अफेक्टेड, हिज फोरहेड वॉज अफेक्टेड एंड ही वोर बैंडेजेज राउंड हिज फोरहेड, एक तो काम उसने ये किया, डार्क ग्लासेज ही पुट ऑन, डार्क ग्लासेज वो काला चश्मा पहन लिया, सो दैट नोबडी कैन रिकग्नाइज हिम, फॉल्स रोज, नकला नकली नाग, बिग बूसी साइड विस्कर्स, व्हाट इज माय बिग बूसी साइड विस्कर्स, एक तो हुआ मूछ, हुआ इतना जो बढ़ा हुआ रहता है, जो मूछ मिल जाता है यहाँ गाल में भी, उससे बोलते हैं साइड विस्कर्स, उस सिपाही लोग को आप देखते हो, बिग बूसी साइड विस्कर्स एंड ए लार्ज हैट, लार्ज हैट इसलिए कि नोबडी कैन सी हिम डायरेक्टली हिज फेस, टू एस्केप विदाउट बीइंग सीन ही कैलसली, अब उसको निकलना भी है, और दुकान के सामने कौन बैठा हुआ है, शॉपकीपर, अब शॉपकीपर, अब तो वो ही वुड बी विजिबल इन द आइज ऑफ द शॉपकीपर, क्या करेगा, उसने पीछे से उसको मारा, और उसे काउंटर में जितना कैश था वो भी लेना था, बिकॉज ही हैड नो मनी, ठीक है, सो ही कैलसली वेरी क्रूएली अटैक द शॉपकीपर फ्रॉम बिहाइंड, पीछे से मारा, आफ्टर विच ही रॉब्ड हिम ऑफ ऑल द मनी ही कुड फाइंड, और कैश काउंटर में जितने भी कैश रखे हुए थे उसने उसको लूट लिया एंड ही रैन अवे फ्रॉम देयर, इन दिस वे द फर्स्ट यूनिट इज कम्प्लीटेड एंड यू हैव टू राइट द आंसर्स ऑफ यूनिट वन दैट इज गिवन एट पेज नंबर 26, ओके, टू क्वेश्चंस आर गिवन, यू हैव टू सॉल्व दीज टू आंसर, थैंक यू।